अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। चलिए आज हम आपको लद्दाख का जो सफ़र है वो दिखाएंगे। हम न होंगे जुदा, ये रातें ये मौसम नदी का किनारा ये चंचल हवा। फिलहाल हम सोनमर्ग पहुँचे हैं, सोनमर्ग के नज़दीक पहुँचने वाले हैं। तो जो आपका मंदिर है इससे सफ़र बहुत नज़दीक होता है, प्रति किलोमीटर कम होता है। चलिए आप पहाड़ों की खूबसूरती देख सकते हो। जो सोनमर्ग के नज़दीक हम पहुँचने वाले हैं और पहाड़ों पे आप देख सकते हो किस हिसाब से बादल है और कितना खूबसूरत लग रहा है। यहाँ पे फ़िलहाल हमें आगे नहीं छोड़ा क्योंकि जो बारिश की वजह से मौसम ख़राब हो गया, तो उस वजह से हमें आज का दिन यहीं पे गुजारना होगा सोनमर्ग में। तो चलिए हम पहुँचे हैं होटल में। तो फ़िलहाल यहाँ पे खाना पीने का इंतज़ाम करते हैं। जो हमारे साथ ये भाई हैं तो ये खुद ही खाना वाना पकाते हैं, क्योंकि मुझे ज़्यादा तकलीफ़ नहीं देते हैं क्योंकि मुझे बनाना नहीं आता है ज़्यादा खाना। तो गुलाल भाई खुद अपने हाथों से बनाएगा। और आप देख सकते हो निसार भाई भी यहाँ पे काम करते हैं। तो ये हमारा खाने पीने का सामान है। फ़िलहाल हमें यहीं पे आज की रात गुजारनी होगी, तो इंशाल्लाह कल हम निकलेंगे। तो कल हम आपके साथ जो नज़ारा होगा तो वो हम आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे, और वीडियो को पूरा देखना एंड तक। आज की शुरुआत यहाँ से होती है। तो चलिए हम आपको आज का सफ़र दिखाएंगे और हमारे साथ जुड़े रहिए। हमारी चैनल पे आए फॉलो ज़रूर करना और देखते रहिए जो आज का सफ़र होगा। फ़िलहाल हम करगिल पहुँचे हैं क्योंकि आज 40वां मुहर्रम का दिन था। तो यहाँ पे कुछ भाइयों ने जलसा निकाला था, तो हम भी आगे बढ़ते हैं। कोई प्रॉब्लम नहीं हो गई हमें यहाँ पे। तो जो ये भाई थे इन्होंने जलसा ख़त्म किया था, हम भी चले आगे की ओर। यहाँ की लोकेशन आप देख सकते हो यार, कुछ नहीं मिलता है यहाँ पे मार्केट में। हम देखने के लिए एक पानी की बोतल नहीं मिली हमें इस मार्केट में। यार आप देखो खीरा खा रहा है मेरा दोस्त उमर भाई, इतनी भूख लग गई है। लेकिन इधर का ये अब जो लोकेशन मैं आपको दिखा रहा हूँ, बंजर ज़मीन, इर्द गिर्द आप देख सकते हो यार, कुछ नहीं मिलता है यहाँ पे खाने पीने के लिए, कुछ भी नहीं मिलता है। पानी तक नहीं मिलता है। खाने पीने का सामान हमें साथ है लेकिन पानी ख़त्म हो गया था, लेकिन पानी भी नहीं मिलता है यहाँ पे। स्ट्रगल करके फिर एक शॉपकीपर मिला यहाँ पर फ्रूट का, अल्हम्दुलिल्लाह। इंतज़ार करते थे कोई शॉप मिलना चाहे, लेकिन एक शॉप मिल गया यहाँ पे। अब हम एक जगह रुके तो यहाँ पे सोचा कि कुछ खाएंगे, तो खाना साथ था। तो फ़िलहाल हमने यहाँ पे खाना स्टार्ट कर दिया। फ़िलहाल हम एक जगह पहुँचे जहाँ पे लिख के था हॉट स्प्रिंग। तो हम जाएंगे आगे की ओर, देखेंगे यहाँ पे क्या मिलेगा देखने के लिए, क्योंकि रास्ता भी बहुत ख़तरनाक है, डरावना रास्ता है। तो आगे बढ़ते हैं हम अपने दोस्तों के साथ। हमारी जो एक गाड़ी है दानिश भाई की, वो आगे चल रही है। तो फ़िलहाल हम लेह पहुँचे हैं, तो यहाँ पे अपने दोस्तों का इंतज़ार करेंगे। तो फ़िलहाल आप दिखाएंगे हम आपको जो आगे का सीन जो आप देख रहे हो। ये भी अपने हिसाब से यहाँ पे जो ये कुछ इबादत करते हैं। तो ये हम पहुँचे लेह के मेन मार्केट में, और बहुत ही खूबसूरत है लेह का मेन मार्केट। आप देख सकते हो कि मेरे सामने जो यहाँ की लोकेशन है, आप देख सकते हो कितना खूबसूरत है लेह का ये मार्केट। आज जुम्मे का दिन है तो सोचा कि यहाँ पे नमाज़ पढ़ेंगे। बहुत ही खूबसूरत मस्जिद है, खूबसूरत मस्जिद है लेह में। और यहाँ का मार्केट आज बंद ही था, पता नहीं क्या बात थी क्यों था बंद, लेकिन बहुत ही खूबसूरत मार्केट। ये जो आप यहाँ के पहाड़ देखते हो, जो रास्ता है आप देखते हो, क्योंकि देखने में बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही सुंदर लगता है। लेकिन जितना देखने में सुंदर लगता है उतना भी ख़तरनाक है ये रास्ता, क्योंकि हर जगह हाईवे नहीं बना के, क्योंकि बहुत ही ख़तरनाक है ये रास्ता। ये जो मेरे सामने नदी देख रहे हो, तो मुझे ज़रूर बताना आपने
इस नदी में क्या ही फोकस किया, ज़रूर बताना हमें अपने कमेंट सेक्शन में क्या ही फोकस किया इस नदी में। अब हम यहाँ पे आई हैं तो क्यों ना यहाँ की मिठाई भी खाएंगे, देखेंगे कैसी होती है। तो मेरे दोस्त जो देख रहे हैं बटचेरों को, तो फ़िलहाल मुझे लगता है कि इनको बटचेर लाना है। तो मैंने जो लाया, मैंने टॉफ़ीज़ लाए जो 300 रुपये में पड़े हैं। तो बहुत ही मज़ा था इनमें भी। ये जो आप नदी देख रहे हो, इसके बारे में आप लोगों ने बहुत ही सुना होगा, जिसको कहते हैं इंडस। जो ये पाकिस्तान यहाँ से जाता है पानी, और आप देख सकते हो इसका बहाव कितना है। पे निसार पे ठूल चाय का बाकी पेश मुफ्ती क्या वन दर्शक चाय प्यारान ये नफर नेपाल भूटान पख्तूनखा प्यारान चाय ये बरादर तुह सी ठूल पटान बरादर ठूल बनान कहें ना तुम जब हम घर की ओर वापस जा रहे थे तो यहाँ पे जो एक्सीडेंट हो गया था, बहुत ही भयानक एक्सीडेंट हो गया था किसी ट्रक ड्राइवर का। तो अल्लाह ताला इसको शिफा दे। तो जब हम वापस की ओर जा रहे थे तो बहुत ही पानी लगी थी। तो यहाँ पे जो शिया भाई है, तो इन्होंने सड़क पे पानी निकाला था। तो हमने भी एक एक गिलास पिया पानी का, तो बहुत ही अच्छा लगा। अल्लाह ताला इनको कबूलियत फरमाए और अपने मकसद में कामयाब करे, जो भी भाई यहाँ पे पानी बांट रहे थे। तो हम घर वापस जा रहे, तो उमर भाई ने बोला कि मैं फिर से कुछ उठाऊं। तो अब हम ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं करेंगे, क्योंकि हमें भी दीजिए इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।